So in this video, I am going to discuss about wound. I have made two videos for this chapter and this is the first video. Now what is wound? Wound is basically the discontinuity of epithelium or the break in the surface epithelium. It is of two types. One is simple, which involves only the skin, and where one is complex, which involves the underlying vessels, the tendons and the nerves. So two types we have read, simple and complex. Now the main two types of wound that we are going to discuss in this chapter is closed wounds and the open wounds. So basically in closed wounds we have three types of wounds. That first is contusion, then we have abrasion and hematoma. And the second, in open type of wounds, we have incised wounds, lacerated, then penetrating and crushed wounds. So I will discuss all these wounds in detail along with the pictures so that it will be easy for you to recognize the types of wounds. So then we have, let's start with closed wounds. So first, as I told you, it is contusion. So in contusion what we have, actually it is a minor soft tissue injury without any break in the epithelium. Matlab jo epithelium rehti hai usme koi break nahi, as you can see in the pictures also. Then we have, it can be major also if any run over by a vehicle is there and there is a discoloration of skin. Then we have abrasion. So in abrasion, again you can see in the picture that it is exposed dermis, as epithelium is the epithelium of the skin, it is scraped away. So dermis exposed ho jati hai and it is a painful wound, and proper cleaning or hame proper dressing karni padti hai isme, and antibiotics should also be taken. Then the third type of wound under closed wounds is hematoma. So what is hematoma? Isme kya hota hai, jo blood hota hai wo ek jagah ikhatta ho jata hai. That means there is a collection of blood, and it occurs after any injury or if the patient has any bleeding tendencies, then also it can occur. You can see the picture also. So it can be subcutaneous, intramuscular or subperiosteal bhi ho sakta hai. To आपने देखा कि हेमाटोमा में बेसिकली हो क्या है, इसमें कलेक्शन ऑफ ब्लड हो जाता है, एंड ये कोई इंजरी के बाद भी हो सकता है, या फिर कि कोई भी जिन पेशेंट्स को ब्लीडिंग टेंडेंसीज होती है, जैसे हीमोफीलिया हो गया तो उसमें. एंड नी हेमाटोमा जो होता है, इट शुड बी एस्पिरेटेड एंड फॉलोड बाय कंप्रेशन बैंडेज. और जो स्मॉल हेमाटोमा होते हैं वो एब्जॉर्ब हो जाते हैं, और अगर नहीं हुए देन वो इन्फेक्टेड भी हो सकते हैं. देन लेट्स start with the open wounds. So open wounds mein, as I told you, incised, lacerated, penetrating and crushed wounds. So let's start with incised wounds. So incised wound matlab koi bhi sharp object se lag gaya, jaise koi knife hai, blade hai, koi pin hai, and less contaminated hoti hai, and isme primary suturing is ideal. Then lacerated wounds jo hoti hai, blunt object se hoti hai, jaise koi stone hai ya koi road accident ho gaya, and injury mein it can involve the skin or the deeper structures also. Treatment में वही हमें wound excision करना होता है, and primary suturing is provided. They are treated with 6 hours of injury. मतलब 6 hours of injury के अंदर अंदर ही हमें ये primary suturing करनी होती है. Then we have the penetrating wounds. So penetrating wounds में क्या होता है, it may look like a simple injury. मतलब लगता है दिखने में कि कुछ नहीं हुआ, एक सिंपल सी इंजरी है, बट ऐसा नहीं होता. इट कैन इन्वॉल्व एनी इंटरनल ऑर्गन्स आल्सो, लाइक इंटेस्टाइन, लिवर, स्प्लीन, एंड ये सब भी डैमेज हो सकता है उसमें. देन यू हैव इन पेनिट्रेटिंग वूंड्स ऑफ एब्डोमन. सो इन दिस इट शुड बी ऑब्जर्व फॉर 24 hours, एंड द पेशेंट हैज टू बी एडमिटेड इन द हॉस्पिटल. देन वी हैव कॉन्ट्यूज्ड और क्रश्ड वूंड्स. तो ये क्या होता है, बेसिकली कॉजेस क्या होते हैं कॉन्ट्यूज्ड वूंड्स के, दैट ये कोई भी अर्थक्वेक से या कोई रन ओवर बाय अ व्हीकल है, या फिर इंडस्ट्रियल एक्सीडेंट्स, जो भी एक्सीडेंटल हो जाती है चीजें वो. देन डेंजरस होता है ये, एंड मे कॉज सीवियर हेमरेज ऑल्सो एंड डेथ ऑफ द टिश्यूज, और ब्लड वेसल्स की क्रशिंग भी हो जाती है. देन वॉट इज द ट्रीटमेंट फॉर दिस? सो फॉर द ट्रीटमेंट, it is basically the debridement and removal of all the dead and necrotic tissues. To ye humne padha about the types of closed and open wounds. Now how will you manage a wound? Kisi ko chot lag jayegi to how will we manage that? Sabse pehle hum antiseptic lagate hain,
वूंड को क्लीन करना बहुत जरूरी है. अरेस्ट द ब्लीडिंग, यू हैव टू अप्लाई द बैंडेज, और फ्रैक्चर है तो हमें स्प्लिंटिंग करनी होगी. एंड अकॉर्डिंग टू द जिस टाइप की वूंड है उस टाइप का हम उसे ट्रीटमेंट देते हैं. दैट्स वाई वी आर रीडिंग ऑल द टाइप्स ऑफ वूंड्स. सूचर डिलेट सूचरिंग इज ऑल्सो डन इफ रिक्वायर्ड, और पेशेंट को एडमिट करना पड़े वो भी करना पड़ता है. देन प्रिंसिपल्स, वॉट आर द प्रिंसिपल्स, हाउ विल यू मैनेज द वूंड? सबसे पहले इफ द पेशेंट रिक्वायर्स एडमिशन इन द हॉस्पिटल डू दैट. देन वी हैव टू मॉनिटर द रेस्पिरेटरी रेट ऑफ द पेशेंट, उसका पल्स कितना है, टेम्परेचर कितना है. देन प्रॉपर एंटीबायोटिक्स नीड टू बी गिवन टू द पेशेंट. देन हमें टेटनस इंजेक्शन, वी ऑल नो इट इज वेरी नेसेसरी फॉर रोड एक्सीडेंट्स ऑल्सो, ताकि कोई टेटनस का दिक्कत ना हो तो टेटनस टॉक्सॉइड इंजेक्शन वी हैव टू गिव टू द पेशेंट. और जिस भी टाइप की वूंड है अकॉर्डिंग टू दैट टाइप ऑफ वूंड वी हैव टू गिव द प्रॉपर ट्रीटमेंट टू द पेशेंट. देन वूंड हीलिंग, सो देर आर टू वेज ऑफ वूंड हीलिंग. फर्स्ट इज प्राइमरी हीलिंग एंड द सेकेंडरी हीलिंग. सो इन दिस यू कैन सी दैट इन प्राइमरी हीलिंग वॉट अकर्स, देर इज अ क्लीन इनसाइज वूंड लाइक सर्जिकल इंसीजन. ठीक है, इनमें प्राइमरी हीलिंग होती है. वेरी लेस स्पेस इज लेफ्ट बिटवीन द एजेस एंड इट प्रोड्यूसेस अ थिन स्कार. एंड सेकेंडरी हीलिंग जो होती है ये इन्फेक्टेड वूंड्स में होती है, जैसे जिसमें बहुत सारा पस है या फिर कोई स्किन लॉस हुआ है. एंड इन दिस द स्कार इज वेरी अगली. देन वी हैव कॉम्पोनेंट्स ऑफ वूंड हीलिंग. सो वेन आई एम टॉकिंग अबाउट द कॉम्पोनेंट्स ऑफ वूंड हीलिंग, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट दैट देर इज एपिथीलियलाइजेशन फर्स्ट स्टेप एंड दिस इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टेप. मार्क इट. देन इट अकर्स फ्रॉम एजेस ऑफ द वूंड. ये स्टार्ट होता है एजेस ऑफ द वूंड एंड देन सेल माइग्रेशन एंड मल्टीप्लीकेशन होता है. दिस होल प्रोसेस टेक्स 48 आवर्स. इसमें 48 आवर्स लग जाते हैं एंड स्लोली केरेटिनाइज्ड भी हो जाता है सरफेस. सो स्लोली केरेटिनाइजेशन ऑफ सरफेस इज ऑल्सो द सेल्स गेट केरेटिनाइज्ड. देन वी हैव वूंड कॉन्ट्रैक्शन, दिस इज द सेकेंड स्टेप. ये 4 डेज बाद स्टार्ट होता है एंड इट इज कम्प्लीटेड विद इन द 14 डेज. 14 डेज में ये कम्प्लीट हो जाता है. ठीक है, देन इट इज बेसिकली इट इज ब्रॉट अप बाय द मायोफाइब्रोब्लास्ट. सो इसमें क्या होता है, मायोफाइब्रोब्लास्ट जो होते हैं इनसे होता है ये. और ये बेसिकली स्पेशलाइज फाइब्रोब्लास्ट होते हैं बिकॉज ऑफ देयर कॉन्ट्रैक्टाइल एलिमेंट्स, हम इसे मायोफाइब्रोब्लास्ट बोलते हैं. एंड इट रेडिली अकर्स वेयर देर इज लूज स्किन, जहां पे भी लूज स्किन है जैसे बैक में या ग्लूटियल रीजन में, तो वहां पे होता है, देन इजिली हो जाता है. देन रिड्यूस स्किन कॉन्ट्रैक्शन वेन अकर्स ओवर द स्किन ऑफ टीबिया. टीबिया के ऊपर वाली स्किन पे है तो स्किन कॉन्ट्रैक्शन वहां पे कम होता है, वूंड कॉन्ट्रैक्शन कम होगा. देन डिलेड बाय एंड दिस वूंड कॉन्ट्रैक्शन कैन बी डिलेड बाय कॉर्टिकोस्टेराइड्स या इरेडिएशन एंड द कीमोथेरेपी. देन वी हैव द कनेक्टिव टिश्यू फॉर्मेशन, दिस इज ऑल्सो अ वेरी इंपॉर्टेंट स्टेप, इनफैक्ट द मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टेप. इनमें पहले ग्रैन्युलेशन टिश्यू बनेगा, आफ्टर दैट इंजुरी जो होगी उससे क्या होगा, केमिकल मीडिएटर्स ऑफ इन्फ्लेमेशन रिलीज होंगे, जैसे कि हिस्टामिन हो गया आपके पास में, और हिस्टामिन प्लेटलेट्स मास सेल्स इनमें से रिलीज होगा. देन वी हैव इंक्रीज इन द कैपिलरी परमिएबिलिटी, और फिर क्या होगा, इससे कैपिलरी परमिएबिलिटी बढ़ जाएगी. और लेटर क्या होगा, जो काइनेंस और प्रोस्टाग्लैंडिन्स होते हैं दे आर गोइंग टू एक्ट एंड प्ले देयर रोल एज अ कीमोटैक्टिक रोल फॉर द वाइट सेल्स एंड द फाइब्रोब्लास्ट. देन वी हैव दैट इन फर्स्ट 48 आवर्स में क्या होगा, जो पॉलीमॉर्फो न्यूक्लियर ल्यूकोसाइट्स होते हैं वो आएंगे एंड दे आर गोइंग टू एक्ट एज स्कैवेंजर्स. दे आर गोइंग टू रिमूव ऑल द डेड एंड नेक्रोटिक टिश्यू. देन बिटवीन द थर्ड एंड द फिफ्थ डे पॉलीमॉर्फोन्यूक्लियर सेल्स तो क्या होंगे, कम हो जाएंगे एंड मोनोसाइट्स आर गोइंग टू इंक्रीज. सो जब ये मोनोसाइट इंक्रीज हो जाएंगे ये भी स्पेशलाइज स्कैवेंजर्स हैं. देन बाय द फिफ्थ एंड द सिक्स्थ डे क्या होगा, फाइब्रोब्लास्ट आएंगे. देन देयर विल बी अपीयरेंस ऑफ फाइब्रोब्लास्ट. सो फिर ये फाइब्रोब्लास्ट क्या करेंगे, दे आर गोइंग टू प्रोलीफरेट एंड इवेंचुअली दे आर गोइंग टू गिव राइज टू अ प्रोटोकोलाजिन विच इज कन्वर्टेड इन टू कोलाजिन. ठीक है, ये जो प्रोटोकोलाजिन है ये कन्वर्ट हो जाता है किसमें, कोलाजिन में, इन प्रेजेंस ऑफ एक एंजाइम होता है प्रोटोकोलाजिन हाइड्रोक्सिलेस, उसकी प्रेजेंस में ये कन्वर्ट होता है. एंड इसमें ऑक्सीजन, फेरस आयंस और एस्कॉर्बिक एसिड जो होता है वो इस स्टेप के लिए काफी नेसेसरी होता है. ठीक है, तो ये जो स्टेप है इसके लिए, इस कन्वर्जन के लिए ऑक्सीजन, फेरस आयंस और एस्कॉर्बिक एसिड इज इम्पॉर्टेंट.
देन उसके अंदर प्रोटियोग्लाइकेन सिक्रीट हो जाते हैं बाय द फाइब्रोब्लास्ट, और ये क्या करेंगे, बाइंड करेंगे, दे हेल्प इन बाइंडिंग ऑफ द कोलेजन फाइबर्स। इससे एक फाइबर जेल फ्लूइड सिस्टम बन जाता है जिसमें विच कंटेन्स द आयरन रॉड्स, इसमें आयरन रॉड्स होंगी, सीमेंट होगा, वाटर होगा फॉर द कॉन्क्रीट स्लैब। देन वी हैव लास्ट स्टेप दैट इज स्कार फॉर्मेशन। फॉलोइंग द चेंजेस आर गोइंग टू अकर इन स्कार फॉर्मेशन, वैस्कुलरिटी कम हो जाएगी, एपिथेलियलाइजेशन क्या होगा, कंटिन्यू रहेगा, सो वैस्कुलरिटी कम एंड एपिथेलियलाइजेशन बढ़ जाएगा। देन देर इज फाइब्रोप्लेसिया एंड लेइंग ऑफ द कोलेजन इज इंक्रीज। देन यू कैन सी दैट इन ग्रोथ ऑफ लिम्फेटिक्स होता है एंड नर्व फाइबर्स टेक्स प्लेस एंड रीमॉडलिंग ऑफ कोलेजन टेक्स प्लेस, ठीक है, विद द साइकेट्राइजेशन विच प्रोड्यूसेस स्कार। और इस रीमॉडलिंग ऑफ कोलेजन होता है और उससे स्कार का फॉर्मेशन होता है।